बेस्ट डांसर कौन है? well, मुझे लगता है कि इंडस्ट्री में खान बहुत पीछे, डांसिंग में बहुत पीछे, एकदम एकदम। I think Hrithik Roshan is the best dancer. Are you mad? Aye. ऋतिक रोशन। अबे इसमें क्या है अबे? बैंड स्टैंड पे रहते, समुद्र किनारे, इतने साल से वेव्स देखे, हमको भी वेव करना आ गया भाई।